this is very unique program. How it's unique, I will come to on that later. But first, I welcome our dignitaries on the dais. Honorable Justice A.S. Pashyapure, sir, please welcome with the round of applause. Honorable Justice B.D. Rathi, sir, and our own chairman, B.L. Maheshwari, sir. To begin the program, जैसे हम बाबा के घर में आप देखते आए सारे प्रोग्राम प्रभु की याद से दो मिनट प्रभु की याद में बैठेंगे. वंस अगेन आई वेलकम टू फर्स्ट ऑफ ऑल अवर ऑनरेबल स्पिरिचुअल नॉलेजेबल एंड जेनरस डिग्निटीज ऑफ द डायस सीनियर्स इन माई सीनियर्स एंड माई फ्रेंड्स वेरी वार्म वेलकम. व्हाई आई सेड जेनरस फ्रेंड्स, इट्स अ वेरी सिंपल. What is the most important treasure everybody is having? Maybe anybody can donate so much money. We have so many philanthropists in our country or worldwide. There can be any person, but the experience is the most personal thing which they have agreed to share, and I am sure they will be liberal in sharing this thing. That's why in beginning itself main keh raha hu ki bahut danshur hai. Jaise Karana ne apne kavach kundal de diye, तो अनुभव भी ऐसी चीज़ होती है कि कभी कैसा प्रसंग आया तो हमने उसे कैसे फेस किया या ज्ञान में कैसे आया. ये सारी बहुत निजी बातें होती है और ये निजी बातें ये हमारे डिग्निटीज़ ने आज आपके साथ शेयर करने के लिए कहा है. आपके लिए हमने, आप देखोगे तो कई स्पिरिचुअल लीडर है, कई अलग अलग तरह के अपने अपने ऊँचाई में ये करने वाले, लेकिन ऐसे माननीय गण चुने हैं. We have A.S. Pashyapure ji sir, who has, as we have all heard him just now, he has raised from the civil district judge to high court and then to further. But in not only in that, in spiritually also, he became student. He followed the all knowledge, and today he is patron of our jurist wing. We have Honorable B.D. Rathi sir, who has in 1980 started as a first as an advocate, and then started in 1980 as civil judge. From there he rised up to the high court judge, and in also spirituality he is also today in last journey of his 40 year. He will now narrate that journey to us. In that 40 year he has reached from member, just student of the institution, to the patron of this jurist wing. We have B.L. Maheshwari. Maheshwari ji, वैसा हम आप हमको रिप्रेजेंट करते हैं जो सब जानना चाहते हो एडवोकेट्स को. तो सर माहेश्वरी सर ऑल्सो हैज आफ्टर डूइंग 1956 जॉइनिंग राजस्थान हाई कोर्ट एंड देन प्रैक्टिसिंग इन राजस्थान हाई कोर्ट हैज बीन इलेक्टेड टू दी राजस्थान बार एसोसिएशन एंड ऑल्सो टू राजस्थान प्रेस्टिजियस राजस्थान बार काउंसिल. ऑल्सो इन स्पिरिचुअलिटी ही हैज राइट फ्रॉम स्टूडेंट ही हैज राइज टू द चेयरमैन ऑफ दिस जुरिस्ट विंग which conducts program not only in Abu but all over the India. In fact, internationally also jurist wing has conducted so many program just to enlighten and make others like us. To aise dignities humne aapke liye chune hain, aur main aasha karta hu ki inke anubhav se hame bahut fayda hoga. Sir, not for quoting, normally we have habit of quoting judges, but not for quoting or imitating, but we want to share your experience कि कैसे आध्यात्मिक लाइफ में हम प्रोग्रेस करें, प्रोफेशन में रहते हुए कैसे हम आगे बढ़े, इसके लिए हम आपका मार्गदर्शन चाहेंगे. और शुरुआत करते हैं, मैं ऑनरेबल जस्टिस पाश्यपुरे सर, सिंस ही हैज नैरेटेड ही विल कंटिन्यू, इट इज लाइक कंटिन्यूशन ऑफ अर्लियर सेशन. सो सर, वुड यू लाइक टू स्टार्ट प्लीज? माई ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, सो फार एज माई एक्सपीरियंस as a judge, and as a judge only, because you see I joined this institution only after I became a judge in 1994. So as you know, I come from a village background. I was very timid person, very timid, very shy, lot of inferiority complexion. And even as an advocate, you see, when I started my practice, you see, for a few years, I used to have so much of fear in myself. You see, I was not able to even answer a question posed by a judge at that time. But later, you see, I developed my practice, and I had a good practice later. But that fear, you see, had continued even after joining the judiciary. See, looking at the lawyers and writing a judgment initially, but immediately, see, I think in 1993 I joined as a district judge. In 94 only I joined this institution. And so far as
use of the spirituality is concerned, see, once when you study your own, if we study our mind, how I am, what are my weaknesses, what is my strength, so when we look into ourselves, and if this Raj Yoga is done every day, meditation is done every day, you will overcome those weaknesses. You see, the timidness, that shy nature, that inferiority complexion, and all these things, you see, go on disappearing from the mind. Because the spirituality is such a phenomena which enhances your ability and clears all the weaknesses of the mind. That's the ability of the spirituality. When we forget the very existence, and you see, when we look into ourselves as an Atman and connect with that Almighty, see, thinking that, you see, I am just having that peace of peace from the ocean of peace, and that happiness and all these things, that courage, that confidence and all those things, you see, your mind starts becoming strong. So when, as if that, you see, a mobile is connected for charging it for some time, when the mobile charges, you know, just like the same, you see, the mind also charges, you become so free and the vision becomes widened, and thereby, you see, any problem you can face easily. As I told you earlier, you know, if we start to find happiness in the problem itself, there is no question of problems at all. And any question that is posed either by an advocate or any person, you see, if you are having that much of logic, that much of vision, it is very easy to answer the questions also. Immediately after my association with this institution, my disposal rate, you see, because what would be the disputes ultimately? Disputes related to desire, dispute related to anger, dispute related to lust, dispute related to jealousy, all these bad virtues. So these are connected with this, these are the only disputes that appear before the court, because every mind has got such qualities, and a fight takes place, a dispute commences, a litigation commences, it comes before the court. And to pursue it, you see, when your mind becomes widened, it is very easy to pursue into and understand the real problem in the litigation. So that, you see, immediately we'll come to the conclusion on the basis of the material placed on record to write a judgment after recording the evidence. So this, you see, enhances the disposal rate of the judge. You see, at the time when I joined in 1993 in Bijapur, the pendency was 2,500. And after 4 years, you see, when I left that court, the pendency has come down to 500 only. So this is what, you see, you will be indulged in the activities of disposing of the cases, applying your mind, and you see, it becomes so easy for you. You will enhance, it would enhance your ability and also courage. So we used to have the threats of anonymous letters. There may be instances of offering bribe also. We can't disclose all those things because, you see, it is past and past, you see, we can't now raise any question on that issue. But you see, when you become confident, when you become courageous, when you become honest, rest everything, you see, will go away from you. And thereby, you see, the ability of a judge is enhanced. And I was able to take the benefit. And I think at present, it is sufficient for me to, my brother, Justice B. We are with B.D. Rathi Ji, sir. Rathi Ji, 40 years from the judiciary, and in the adhyatmikta, and as I said, they have both places अपने-अपने जगह पे ऊंचाई को छुआ है. आपने न कि जब आप जुडिशरी में थे, बल्कि उसके बाद भी काफी सारे जगह, चाहे जुरिस्ट हो, चाहे सोशल ऑर्गेनाइजेशंस हो, या चाहे जनरल पब्लिक हो, सब में अवेयरनेस जगाना चालू रखा है. उसके लिए आप सारे भारतवर्ष में टूर करते रहते हो, और कभी भी हम लोग जुरिस्ट विंग के कॉन्फ्रेंस के लिए आमंत्रण देवे तो ऑलवेज रेडी. जीवन में यदि हमने अध्यात्म को नहीं समझा तो मानव जीवन निरर्थक है. एक तो मनुष्य ने, देखो, कोई भी एक एम ऑब्जेक्ट होना चाहिए लाइफ का, कि अल्टीमेटली मुझे ये गोल करना है, ये लक्ष्य मेरा है,
लेकिन हम देखो क्या है हमारी स्थिति समाज की, खाना पीना कमाना फिनिश। हम क्यों जी रहे हैं, क्या लक्ष्य है, इसका कुछ नहीं। अब मैं कैसे संस्था से जुड़ा, बहुत वंडरफुल एक्सपीरियंस है। वैसे तो हमारी जो परिवार है, हम इंदौर मध्य प्रदेश के रहने वाले हैं, महेश्वरी समाज, बैकग्राउंड में पेरेंट्स फोर फादर्स सब बड़े धार्मिक, घर में वो अन्नकूट छप्पन भोग यज्ञ साधु संतों का भोजन ये सब चलते ही रहता था जब हम बहुत छोटे छोटे थे, तो सब देखते रहते थे। एक दिन ये ज्ञान में आने के पहले की बात, एक दिन ऐसी दो इतनी इतनी बड़ी फ्रेम होगी, एक थी हनुमान जी की और एक थी उसकी शिव की। तो मेरे ताऊ जी का एक लड़का था, मतलब भाई छोटा, हम दोनों थे छोटे छोटे, तो दादी ने कहा कि तुम दोनों एक एक बांट लो ये। तो मैंने उसको छोटे को बोला, मैंने कहा पहले तेरी चॉइस से तू उठा ले इसको। उसने हनुमान जी की उठाई, मैं चाहता भी था कि हनुमान जी की तस्वीर ये ले ले। शुरू से मेरे को शिव से ऐसा लगता था कि यही गॉड है, जबकि उस समय इतना कुछ नॉलेज ही नहीं था। और फेथ बड़ा, एक दिन की बात है, मैं 17-18 साल का हुआ, एक दिन मैंने मम्मी को बोला कि मेरे को आज राइस खाना है, और मम्मी का मूड नहीं होगा राइस बनाने का। तो उनने डांट लगा दी और पापा को बोल दिया, कंप्लेन कर दी कि देखो ये जब देखो जब इसको राइस बड़ा कोई ज़रूरी है, इतनी बड़ी फैमिली कंबाइंड फैमिली, तो इसको इनकी चॉइस का। तो उन्हें पापा ने ऐसे ही प्यार से डांट के कि इतना ही शौक़ है तुम कमा के लाओ और फिर बनाओ, रोज़ खाओ चावल। मैं सीधा अपने रूम में गया, छोटे थे इतनी समझदारी नहीं थी, और मैंने शिव को तो शुरू से ही मेरा बड़ा वो था। मैंने कहा देखो या तो तुम रहोगे कल, या मैं तुम में विश्वास यदि तुम हो, और नहीं तो तुम्हारा और मेरा संबंध कल सुबह कट, मुझे कल मॉर्निंग में सर्विस चाहिए। ये रात की बात, वो सर्विस चाहिए सुबह, और आप बिलीव नहीं करोगे, सुबह नई दुनिया पेपर में एडवर्टीजमेंट आया, एक भंडारी क्रॉसफील्ड का ऑफिस है वहाँ, कि हमको सेल्स रिप्रेजेंटेटिव की आवश्यकता है। मैंने किसी को घर में नहीं बताया, सीधा ऑफिस गया, वहाँ एक मिस्टर जैन मैनेजर हुआ करते थे, तो जाके एक महाराष्ट्रियन फेलो हेड क्लर्क था, मैंने कहा कहाँ है आपके मैनेजर साहब, ये आज का एडवर्टीजमेंट है और मेरे को इंटरव्यू देना है। तो बोले वो तो बाहर चले गए टूर पे, रात को आएंगे 9 बजे। मैंने कहा ऐसा कैसे, आपने आज का बुलाया इसमें लिखा है और ऐसे कैसे चले गए। बोले ये हमें नहीं मालूम, आपको मिलना हो तो रात को 8 बजे तक बैठो। अब उस समय हम गांव था एक हमारा पास में, वहाँ अभी भी है, तो वहाँ से आते थे, इंदौर सिटी में नहीं रहते थे। अब वो रात को 8 बजे तक मैं बैठा कंटिन्यूस खाए पिए बिना, गांव से आया था। मैंने कहा आज जो भी होगा इस पार या उस पार, झगड़ा तो ऊपर वाले से था ना मेरा, नौकरी का तो एक ऐसा एक वो हो गया बहाना। 8 बजे वो मिस्टर जैन आए, एमएल जैन नाम था उनका, और मैं सीधा उनके चैम्बर में गया और मैंने कहा आप अजीब लोग हो, आपने एडवर्टीजमेंट दे दिया, हम सुबह से बैठे हैं, अब ये कोई आने का टाइम है, हमको बाहर जाना है वापस। तो उनने उसको हेड क्लर्क बुलाया, इनको क्यों बिठाया, बोले साहब ये अपना आज का एडवर्टीजमेंट था और आ गए ये और लगे हैं कि मिल के ही जाएंगे। तो मेरे को बिठाया उन्होंने, क्या करना चाहते हो, ऐसा वैसा फलाना दिखाना सब पूछा। तो उससे जो भी 2-4-6 बातें, उनने कहा ठीक है इनका वो अपॉइंटमेंट लेटर निकाल दो। बोले कितनी तनख्वाह लोगे, मैंने कहा जो तुमको देना हो, तो 200, मैंने कहा तुमको 200-250 जो भी देना हो, तुम अपॉइंटमेंट लेटर दो मेरे को। तो उनसे अपॉइंटमेंट लेटर लिया। उस समय 8:30 बजे लास्ट बस जाती थी हमारे गाँव की। अब मैंने देखा 9:15 बज गए, अब बस भी नहीं मिलेगी, इंदौर में रहने का कोई ठिकाना भी नहीं, गांव कैसे जाएंगे, सुबह से कुछ खाया पिया भी नहीं, ज़्यादा उम्र थी नहीं, अनुभव था नहीं। तो फिर भी मैंने कहा चलो एक चांस लेते हैं, बस स्टैंड गया। तो उस दिन लकीली देखो उस बस का पहिया पंचर और वो ड्राइवर पहिया बदल रहा है उसका, गाड़ी भी मिल गई, घर भी पहुँच गए, सब हो गया। वो तो सर्विस तो करना नहीं थी, एक बात की बात थी। तो वो विश्वास मेरी और दृढ़ता बन गई कि नहीं गॉड तो है। फिर उसके बाद उस समय अपने
चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया आए हुए थे, उसके बाद मैं एडवोकेट बना पढ़ने के बाद, और जूनियर बार एसोसिएशन का अध्यक्ष बन गया इंदौर का। तो दी देन चीफ जस्टिस मिस्टर जस्टिस चंद्रचूड़ साहब थे उस समय, तो उनको हमने बुलाया कि हम जूनियर बार वाले एक प्रोग्राम रखना चाहते हैं कॉन्फ्रेंस, और उसमें आप आइए। तो उन्होंने हाँ कर लिया, वो आए इंदौर। तो ब्रह्म कुमारी आश्रम एमजी रोड पे इंदौर में है, जहाँ आरती बहन इंचार्ज है वहाँ की, ओम प्रकाश भाई जी भी थे उस समय, उन्होंने इन्वाइट किया उनको, चंद्रचूड़ साहब को। तो हम बींग अध्यक्ष और दूसरे चार पाँच ऑफिस बियरर सब गए उनके साथ, प्रदर्शनी समझी। तो उस समय तो ये था कि हमारे को गेस्ट के साथ रहना है, तो इतना ध्यान दिया नहीं कि क्या समझा रहे हैं और क्या नहीं, पर कुछ भी कानों में तो गया, वो बीज पड़ गया ज्ञान का। फिर प्रैक्टिस शुरू करी, उसके बाद एज ए सिविल जज सिलेक्शन हो गया, हमारी पोस्टिंग भोपाल राजधानी में हुई, और फिर बिलासपुर ट्रांसफ़र हुआ आफ्टर ट्रेनिंग, छत्तीसगढ़ में आजकल। वहाँ एक दिन हम लाल फोटो स्टूडियो है, तो पांच छह सिविल जजेस बैठे थे शाम को, और सामने कम्युनिटी हॉल है वहाँ एक बहुत बड़ी घड़ी बनाई, उसमें लिखा था कि क्या आप जानना चाहते हैं इस समय विश्व की घड़ी में क्या वजह है। तो मैंने कहा ये कौन सी घड़ी है ये भाई, ऐसी ये घड़ियाँ तो हाथ में देखें, ये कौन सी एक स्पेशल घड़ी है विश्व की घड़ी, और उस समय क्या जानना चाहते हो, कितना बजा है, क्या टाइम है। और ब्रह्मा कुमारी ने इंदौर वालों ने वो एग्जीबिशन लगाई थी, हम गए वहाँ, बहनें मिली, उन्होंने सब समझाया, फिर बोले आप कोर्स करिए, कोर्स करा पाँच सात दिन का, सब यही फिलोसफी समझाई, आप कौन है, हु आर यू, आपका पिता कौन है, कैसे सृष्टि चलती है, पाप पुण्य फलाना ये वो। वो ऐसा उतरता गया, ऐसा उतरता गया बिल्कुल, कि ये एक एक शब्द इनका सही है। और लास्ट डे मेडिटेशन वाला उनने सेशन रखा था एक घंटे का, और आरती बहन उस समय इंदौर से स्पेशली वो मेडिटेशन सेशन लेने आई, जोन इंचार्ज। और उस समय आप बिलीव नहीं करोगे कि हम जब मेडिटेशन में बैठे ऐसे उड़े कि 25-30 मिनट तक तो नीचे ही नहीं आ पाया मैं, इतना एकदम, इतना पावर, एकदम जैसे शरीर से मैं अलग हो गया हूँ बिल्कुल, और बोलने की इच्छा ही नहीं हो। एक घंटे का सेशन पूरा करने के बाद जैसे तैसे मैं उठा, और बहुत अजीब सी खुशी महसूस हुई अंदर से, ऐसा लगा कि जैसे बहुत पावर भर गई हो मेरे में। फिर वो आरती बहन जी ने जितने लोग फाइनल मेडिटेशन सीखने आए थे सबसे पर्सनल मुलाकात करी, मुझसे भी करी। तो जो दूसरी जूनियर बहनें थी उन्होंने कहा यहाँ जज साहब हैं ये, और इन्होंने कोर्स किया और आपने आज मेडिटेशन का ये सेशन कराया, इनको अच्छा लगा। तो मैंने बहन जी से कहा, मैंने कहा बहन जी मैं तो ये सर्विस से रिज़ाइन कर रहा हूँ अब, और अब आपके साथ विश्व भ्रमण पर या जहाँ जाओगे चलेंगे अपन, तो ये ज्ञान बहुत अच्छा है आपका। तो बहन जी ने बोला अभी रुको थोड़े दिन। माना कहने का भाव कि पहले दिन बाबा से जो कनेक्शन हुआ मेरा, वो आज तक वो पावर मेरे दिल से दिमाग से नहीं निकलती, और अभी भी चाहे एक मिनट का दो मिनट के लिए बैठे तो एकदम डायरेक्ट कनेक्शन लगता है, और ऐसा लगता है कि अब नीचे ही मत आओ। और इतनी पावर आती है कि आप देखो, आई एम रनिंग इन 67-68, आपको फील होता होगा, खुद ही फील होता होगा। तो ऐसे हम संस्था के टच में आए, फिर सेवाएं मुरली में जैसे आता है, खूब सेवाएं करी, बहनें बताती थी, जाते थे दौड़ दौड़ के, न भूख लग रही न प्यास लग रही, छुट्टियाँ ले लेते थे, मना करते थे हमारे डिस्ट्रिक्ट जज साहब, तो हम ईएल का फॉर्म भर देते थे, फिर भी मना करते। मैंने कहा आप तनख्वाह काट लेना, हम तो जा रहे हैं, आप अब्सेंस मार कर देना, कुछ भी, मना बेफिक्र कि नौकरी कल जाती हो तो आज चली जाए, पर भगवान मिल गया मुझे, दुनिया को बताना है कि मुझे मिला है तो आपको भी मिलना चाहिए। तो उड़ीसा और कई दूसरी स्टेट में खूब प्रदर्शनियों में भाग लिया, और तब से लेकर डे बाय डे प्रतिदिन प्राप्तियाँ होती रही। बहनों ने बताया सुबह 3:30 बजे उठो, आप मेडिटेशन करो। तो हम इवन जब जज थे तब भी प्रतिदिन आज तक भी 3:30 बजे उठना, ब्रह्म मुहूर्त में तैयार होके 4:15 बजे मेडिटेशन में बैठना, 1 घंटा करीब मेडिटेशन करते हैं, फिर अपना वापस नित्य क्रियाकर्म करके, और सेकंड पीरियड लगता है थ्योरी का, पहला मेडिटेशन प्रैक्टिकल का। तो 7 से 8 वो प्रैक्टिकल थ्योरी की क्लास अटेंड करते हैं, और उससे बहुत पावर गेन हुई। और हम यदि हमारी प्रोफेशनल लाइफ में भी देखें, तो कभी भी डायस पे मैं जब भी जाता था,
तो मैंने एक तो क्लर्क को कह रखा था कि तेरी काज लिस्ट में जितने लगते हों और कोई कहे कि मेरा मुकदमा नहीं लग रहा तू सब डाल। बोले साहब ये तो बहुत हो ज़्यादा हो जाए, तो होने दे वो मैं निपटूँगा, सारी काज लिस्ट जितनी लगना चाहिए उससे डबल भी लगे तो कोई दिक्कत नहीं। डायस पे जब बैठता था मैं तो बैठने के बाद पहला ही दो मिनट के लिए याद करता बाबा मैं जा रहा हूँ, अब ये दिन भर आप जजमेंट करना, शाम को आ जाऊँगा मैं वापस आपको ले जाऊँगा, और फिर अपना काम शुरू करता था और पूरी कॉज लिस्ट एग्जॉस्ट करता, बहुत रेयर केसेस एडजर्न करता। मैं इतने खुश होते क्लाइंट कि हमारा मुकदमा निपट गया, हमारी तारीख नहीं बढ़ी, चाहे भी 6 बजे 6:30 बजे 5 बजे का टाइम होता था पर उनको निपटाता था। कभी भी ऐसा मुझे महसूस नहीं होता कि ज्ञान में आने के बाद जब मैं फैसले करता तो कोई क्लाइंट को ऐसा शक्ल में हारने के बाद लगता हो कि अन्याय हुआ हो। वो कहता कि मैं भले हारा हूँ पर आपकी अदालत से हारा तो मुझे कोई गम नहीं, मुझे मालूम है कि न्याय हुआ है। तो वो सारी पावर मेरे को ऊपर से मेडिटेशन करने से मिलती थी। शाम को जाता मेडिटेशन करता फिर घर पहुँचता, कभी भी मैं याद नहीं पड़ता कि कभी मैं देर से कोर्ट पहुँचा हूँ। मना 10:30 बजे पहुँच ही जाता था, जब सिविल जज थे तो 11 बजे हमारी कोर्ट शुरू हो जाती थी, नीचे की कोर्ट में 11 बजे का टाइम रहता था। भले ही फिर शाम को 6 बजे बाकी सारी कॉज लिस्ट एग्जॉस्ट करना, इतना पावर सिर्फ मेडिटेशन से मिलता था। और उसके बाद भी कंटिन्यूस जैसे जैसे कभी ऐसे हर्डल नहीं आया, प्रमोशन टाइम टू टाइम मिला हमको, एडिशनल डायरेक्टर भी रहा जुडिशियल ऑफिसर्स ट्रेनिंग का, ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट का। एक वंडरफुल आपको मैं इंस्टांस बताता हूँ, एक स्टेशन पर मैं गया और पहले एज ए डिस्ट्रिक्ट जज जब मेरी पोस्टिंग हुई रेगुलर तो वहाँ के बार वाले मिले, बोले सर आप चाय पे आइए, तो मैंने कहा बिल्कुल आएंगे। मैंने अपना ज्वाइनिंग करके और फिर बार में गया चाय पीने, तो बार वालों ने एक पहले ही दिन रिप्रेजेंटेशन दिया कि सर आपके यहाँ के ये जज कभी पंक्चुअल नहीं, हम 11 बजे आते हैं 12:30 एक बजे तक नहीं आते, आपके क्लर्क लोग की हालत ये है कि बिना पैसे लिए काम नहीं करते, तारीख नहीं देते। मैंने कहा कोई बात नहीं, अपन सब मिलके इसको ठीक करेंगे। मैंने कभी भी वहाँ 2.5-3 साल टेन्योर रहा किसी को भी डीओ लेटर नहीं लिखा। मैंने क्या शुरू करा, मैंने उस दिन जब रिप्रेजेंटेशन मिला तो पहले दिन बैठ के सोचा, मैंने कहा दादी प्रकाशमणि कैसे एडमिनिस्ट्रेशन चलाती है दुनिया का, तो वो अपन ट्रिक यहाँ करें, और मैंने वही स्टार्ट करी। और मैंने 10:15 बजे पहुँचा और सबको बोला कि 10:15 बजे अपन सब यहाँ एकत्रित होंगे और गॉड की प्रेयर करेंगे, और प्रेयर करने के बाद अपन अपना काम शुरू करेंगे। 10:15 बजे पहुंचा, लोग जो बहुत देर से आते थे, कुछ लोग तो टाइम से आए कि नए डीजे साहब हैं, पता नहीं कैसा स्वभाव इनका, कोई डी शुरू कर रहा है, कहीं उल्टे सुलटे डीओ लेटर लिखे, कहाँ एक्सप्लेनेशन देते फिरेंगे, आने लगे। हमने मेडिटेशन शुरू करा, उसमें हम ऐसे सॉन्ग बजाते थे जो किसी धर्म से रिलेटेड नहीं होते थे, तू सबका मालिक है, इस प्रकार के सॉन्ग सिलेक्ट करके बजता, और 2-3 मिनट हम सारे जजेस बाबू लोग खड़े होके, और वो डेली का एक नियम बन गया 10:15 बजे पहुंचना और वो अपना कार्यक्रम शुरू करना, और एक स्लोगन बहुत अच्छा डिस्प्ले करना जो अपने संस्था के भी रहते थे, दूसरे भी हम एडॉप्ट करते थे गायत्री परिवार के जो अच्छे लगते थे, या स्वामी विवेकानंद के या और कहीं के भी। और सेम टाइम पे मैंने सबसे रिक्वेस्ट करी जितनी भी आउटलाइंस थी सारे जजेस को कि आप इस टाइम पे आप सब खड़े हों, प्रेयर करें और ये वाला स्लोगन आप सब दूर अपने उसमें डिस्प्ले करें कैंपस में। शुरुआत हुई, धीरे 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 हमने देखा कि कई 50% एडवोकेट जुड़ गए, कई एडवोकेट्स की भी ये थी कि वो भी 11 बजे कभी नहीं आते, जजेस भी नहीं आते, पर जब उन्होंने देखा कि जब बॉस ही 10:15 बजे पहुँचता है तो सारी जितनी भी वो थी उन लोगों की कि डिले देर से आते हैं और बाबू लोग ऐसा करते हैं उनको अच्छा, फिर इस दौरान कभी कोई गेस्ट आता बीके फैकल्टी के लोग जो आते तो उनके हम 5 मिनट प्रवचन रखवा देते थे, कोई दूसरे आते उनसे, तो उससे जो इंस्पिरेशन मिला उन लोगों ने वो सब छूट गए जितनी कंप्लेंट थी। और जब मैं आया तो आज तक वो कार्यक्रम वहाँ कंटिन्यू लोग करते हैं और अब कोई शिकायत नहीं है। तो ऐसे कई वंडरफुल एक्सपीरियंस है जो बाबा के मेडिटेशन से मुझे प्राप्त हुए। आप सभी ने जाना कि कैसे सर ने एक्सप्लेन किया कि
उनका प्रोफेशन में भी कैसे हेल्प किया स्पिरिचुअलिटी ने, मैं आग्रह करूंगा सभी से कि ये अनुभव तो डेफिनेटली हम लोग इमिटेट भी कर सकते हैं और फॉलो भी कर सकते हैं। अभी मैं जाऊंगा हमारे चेयरमैन सर माहेश्वरी जी। माहेश्वरी जी ने 1957 से प्रैक्टिस स्टार्ट की। ही वॉज इलेक्टेड एज अ प्रेसिडेंट ऑफ राजस्थान बार एसोसिएशन, ऑल्सो टू राजस्थान बार काउंसिल। ओम शांति। कोई आवाज़ नहीं आई आज, तीसरा दिन है आपको यहाँ पे, तीसरे दिन में भी आपके मुख से आवाज़ नहीं आई ओम शांति, इसका मतलब हुआ तीन दिन में आपके मन में कुछ गए ही नहीं। मुँह से बोलो या ये हॉल गूंज जाना चाहिए, इसकी आवाज़ बाहर चली जानी चाहिए। बोलिए ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति। थैंक यू, आपके दिल की खिड़कियाँ खुल गई होगी। ओम शांति। एक्सपीरियंस तो कुछ पहले के भी है, कुछ बाद के भी है, पर आज यह शेयर करने के लिए मैं अपना एक एक्सपीरियंस बिफोर कमिंग टू दिस इंस्टीट्यूशन और एक एक्सपीरियंस आफ्टर कमिंग टू द इंस्टीट्यूशन, वो आपको शॉर्ट में सुनाने की कोशिश करूँगा। मेरा एम्बिशन था मैं डॉक्टर बनूँ, और इसके लिए मैंने पढ़ते पढ़ते इंटर साइंस ली, BSc बायोलॉजी में मेरे सब्जेक्ट था। और जब तक मैं BSc में पहुँचा तो उस समय मेरा मेडिकल कॉलेज मेलबॉर्न इन ऑस्ट्रेलिया में एडमिशन हो गया था, क्योंकि राजस्थान में एक जयपुर में ही मेडिकल कॉलेज थे, वहाँ एडमिशन पाना बहुत मुश्किल था। तो मैंने जब घर में बहुत खुशी में अपने पिताजी को कहा कि मेरा एडमिशन हो गया मेलबॉर्न ऑस्ट्रेलिया में, और मुझे जाना है, आप मेरे पैसे वैसे बर्बाद हो, वहाँ से लेटर आ गया, एक साल के पैसे भर दो, वीसा ले लो और चले जाओ, चले आप ऑस्ट्रेलिया। तो उन्होंने कहा ऑस्ट्रेलिया कोई जाता है क्या, एक तो तुम शादीशुदा, उस समय मेरी शादी हो चुकी थी, फिर तुम ऑस्ट्रेलिया जाओगे 5-7 साल लगेंगे तुमको वापस लौटने में, नहीं नहीं वी कांट परमिट। और असल में मेरे ग्रैंडफादर एडवोकेट थे, और फादर एडवोकेट नहीं थे, बट ही वाज जस्ट नियर टू ही वाज जस्ट प्रैक्टिसिंग लाइक एन एडवोकेट। तो कहा बेटे यहाँ LLB करो और यहीं रहो। तो मैंने बहुत मजबूर होकर मेरे मन के खिलाफ LLB ज्वाइन की, और LLB ज्वाइन किए एक महीना जब इम्तहान होने में कम था तब तक मैंने कोई पढ़ाई नहीं की। हमारे वहाँ क्लासेस शाम को लगती थी, मैं साइकिल लेके शाम को जाता था, वापस आ जाता 8:30 बजे और अपने कमरे में जाके बैठ जाता था। उस दिन अचानक एक घटना घटी, मैं लौट के आया कॉलेज से, साइकिल रख के ऊपर जाने लगा अपने कमरे की तरफ, तो मेरे पिताजी और माताजी खाना खा रहे थे। तो मेरे माताजी ने पिताजी को कहा कि आपको ये लगता है इसका पढ़ाई में मन नहीं है, ये पास हो गया या नहीं पता नहीं। तो मेरे पिताजी ने कहा अपना फ़र्ज है इसको पढ़ाना, इसकी फ़ीस भरना, अगर पास नहीं होगा तो समय इसका जाएगा, हमारा नहीं जाएगा, ये समय इसका चला गया तो ये बाद में पछताएगा। ये बात मैंने सीढ़ियाँ चढ़ते चढ़ते उनकी सुनी। ये जब मैंने सुना तो मुझे लगा कि क्योंकि मैं थोड़ा कॉलेज में कुछ लीडरशिप में एक्टिव था, मुझे कॉलेज का यूनियन का भी मुझे कलर मिला था, और LLB का जो फॉरम था उस फॉरम में भी हमारी थोड़ी दखल थी। तो मैंने सोचा आज इनके सामने मैं सीना 56 इंच का सीना करके निकलता हूँ, कल मैं फेल हो गया तो ये तो सेकंड ईयर में होंगे और मैं फर्स्ट ईयर में ही रहूँगा। तो वो मेरे को ऐसा धक्का लगा, और उससे मुझे ऐसा रियलाइजेशन हुआ कि क्या मैं उस सिचुएशन को फेस कर सकूँगा या नहीं, एंड देट वॉज माई टर्निंग पॉइंट। मैं सवेरे रात को मुझे नींद नहीं, सवेरे मैं साइकिल लेके अपने एक मित्र के पास गया जो सेकेंड ईयर में LLB में था, उसे मैंने कहा कि मैं फेल नहीं हो जाऊँ, मुझे कुछ ऐसी युक्ति बताओ। तो उसने मुझे कहा मैं तुझे को सॉल्व पेपर्स देता हूँ, 10 साल के सॉल्व पेपर्स में जो जो क्वेश्चन 2 या 3 दफ़ा आ जाए उसको रट लो, तेरा फर्स्ट क्लास कंप्लीट है, तैयार है। तो मैंने कहा मैं सेकंड क्लास में ही पास हो जाऊँगा तो बहुत है, फर्स्ट क्लास की कितने सोची है। आया मैं उसके से किताबें लेकर आया, और फिर मैंने पढ़ाई शुरू की, रटना शुरू किया, और आखिर में इम्तहान दे दिया। रिजल्ट आया उस दिन, मैं जहाँ अखबार मिलता था वहाँ गया, उसके पहले दिन मैंने 1 रुपया दे के मालूम किया कि मेरा रिजल्ट क्या आया। तो उन्होंने कहा तुम पास हो, और तुम्हारा जो क्लास जो है फर्स्ट क्लास या सेकंड क्लास वो कल सुबह बताएंगे। अजमेर से रिजल्ट आता था, तो मैं थोड़ा खुश तो हुआ कि मैंने कहा चलो पास वाला तो मेरे संदेश आ गया है। सुबह मैं जब गया एक अखबार वाले की दुकान पर, तो वहाँ देखा तो मैंने सेकंड क्लास में देखा, सेकंड डिवीज़न में देखा, मेरा नंबर नहीं था। मैंने कहा सप्लीमेंट्री में होगा, सप्लीमेंट्री में देखा नंबर नहीं था। मेरे परेशान, मैं तो हैरान हो गया, मैंने कहा था पहले हो गया मैं वहाँ से, मैं रवाना हुआ एक दूसरे रास्ते से चलता रहा, मैं तो साइकिलिंग कर रहा था कि घर कैसे पहुँचूँ, घर कैसे पहुँचूँ। इतने में मेरा हॉकर आ गया, उसने कहा बाबूजी क्या रिजल्ट रहा।
मैंने कहा कोई देर नहीं, तुम जा भाग जा, तो वो समझ गया कि फेल हो गए हैं। तो उसने घर गया, अखबार दिया, तो हमारे पिताजी वगैरह बैठे थे, उनको कहा कि भाई बाबूजी अभी मुझे मिले थे, मैंने उनसे पूछा, कहा कि आपका रिजल्ट आ गया, अखबार देखो, तो मुझे उन्होंने भगा दिया। तो उन्होंने समझ लिया मैं फेल हो गया हूँ। अब वो फेल होने की बात हुई और मेरे पिताजी माताजी वगैरह घर के खिड़की के बाहर थोड़ी एक जगह होती है, चबूतरी कहते हैं उसको, वहाँ आके बैठ गए। सामने पड़ोसी थे, वो भी आके बैठ गए और वापस मेरे कसीदे करने शुरू हो गए। पढ़ाई तो की नहीं, ये नहीं किया, पढ़ने वाले कुछ और होते हैं, बेनती करने वाले और होते हैं, ऐसे लड़के थोड़ी हैं जो पढ़ाई नहीं करते हैं, और पढ़ाई करके फेल ही होंगे और क्या होंगे, वगैरह वगैरह। इतने मैं साइकिलिंग कर रहा था तो मेरे दिमाग में पता नहीं कहाँ से एक गुस्सा आया कि मैंने कल जिसको 1 रुपया दे के रिजल्ट लिया था, उसने मुझे रिजल्ट खराब गलत क्यों बताया। तो मैं उससे उसको गाली बोलने के लिए वापस लौटा, साइकिल लेके उसकी दुकान गया और उससे जाके मैंने उसको बुरा भला कहना शुरू किया। तो उसके पिताजी अंदर से बाहर आए, कहने लगे, वो मुझे जानते थे, कहने लगे क्या हुआ। मैंने कहा कल 1 रुपया मैंने तुमको दिया था रिजल्ट, मालूम किया तुमने कहा पास हो और आज मेरा रिजल्ट फेल आया, कैसा हो नहीं सकता। तो उसने तब तक अपनी डायरी में जो उससे रिजल्ट पूछ के गए थे पहले, उनका डिवीज़न लिख दिया था। और जब डिवीज़न लिख दिया तो मुझे कहा ये देखो तुम्हारा फर्स्ट डिवीज़न है। मैंने कहा क्यों पागल बना रहे हो, मेरा फर्स्ट डिवीज़न है। तो उसने अखबार, उसके पास था अखबार में मेरा रोल नंबर निकाल के बताया, ये तुम्हारा रोल नंबर है। तब मुझे विश्वास हुआ कि मैं वाकई फर्स्ट क्लास पास हो गया। और मैं वहाँ से दौड़ा दौड़ा घर आया, घर आया तो वहाँ तो मेरे वो कसीदे कट रहे थे ज़बरदस्त। वो बैठक हुई, बैठक चल रही थी हमारे घर की, पड़ोसी सामने पड़ोसी की। मैं जैसे ही पहुँचा और मेरे पिताजी बोले, लो आप साहब आ गए हैं और फेल हो गया है, और हमें कहेंगे क्या हो गया, यूँ हो गया, वैसा हो गया। मैंने कहा भाई साहब, मैंने कहा पिताजी मैं फेल नहीं हुआ हूँ, पास हुआ हूँ, आप झूठ भी बोलने लगे हो। मैंने कहा मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ, सही कह रहा हूँ। अरे हाँ मुझे मालूम है, 12 महीने तो पढ़ाई की नहीं है, रब तू कहते मैं पास हो गया। मैंने कहा मैं फर्स्ट क्लास पास हुआ, लो इनकी चेहरा देखो, ये कोई फर्स्ट क्लास होने वाला पास होने वाला ये व्यक्ति है क्या। ओ मेरे तो पूछो तो फूटते। मैंने कहा अब क्या करें। इतने में मेरे एक फ्रेंड आ गया था, वो एक वाचनालय में मेरा नंबर देख आया था, आते का मेरे पिताजी को, पिताजी वंशी जी, मेरा नाम वंशी लाल है, पिताजी वंशी जी पास हो गए, फर्स्ट क्लास पास हो गए, मिट्टी खिलाओ। तो कहने लगा ये इनका दोस्त भी आ गया, ये भी झूठ बोल रहा है, इनकी सपोर्ट में आया, कहने लगा ये पास हो गया, अब तुम्हारा झूठ कब तक चलेगा। मैंने कहा मामला तो बहुत बिगड़ गया, अब क्या करें। तो मैंने उससे कहा तू जाके अखबार लेकर आ जा वाचनालय से, और मेरे को जो यूनिवर्सिटी से एडमिशन स्लिप मिली थी जिसमें रोल नंबर आता है और सील लगी होती है, मैंने अपने कमरे में गया, वहाँ से वो लाया, स्लिप लाया, वो अखबार आया, तो मैंने सामने वाले पड़ोसी के जो लड़के थे उसको कहा मेरा ये रोल नंबर है, ये स्लिप है, वेरीफाइड है, हाँ, और ये अखबार है, इसमें ये रोल नंबर देख लो, फिर इनको बता दो। जैसे ही उनको बताया और उसने कहा नहीं नहीं साहब, ये वाकई फर्स्ट क्लास पास हुए, देख लो। तो मेरे पिताजी ने वाकई फर्स्ट क्लास पास हुआ, अरे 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 इसने तो वाकई बहुत मेहनत की है, इसने तो यूँ किया, इसने तो वो किया, कमाल कर गया, बिना पढ़े भी फर्स्ट क्लास पास हो गया। और वापस मेरे वो पॉजिटिव कंसीडर देकर निकलने लगे और जेब में जितने रुपये थे मुझे पकड़ा दे, गिर लो। मैंने कहा वाह कमाल हो गया, ये मेरा फर्स्ट चांस था रियलाइजेशन का। जिंदगी में जब तक रियलाइजेशन नहीं होता है आपका ट्रांसफॉर्मेशन नहीं हो सकता। ऐसे ही मैं ज्ञान में आया, ज्ञान में आने के बाद मैं ज्ञान में आने के पहले भी सहयोगी था इस इंस्टीट्यूशन का, इनके लीगल वर्क वगैरह होते थे तो उस कारण से हमारे पास आते थे, और मेरा इनके यहाँ से कई भाई बहनों का आना जाना होता था लीगल वर्क के लिए, और वो वर्क करवा के चले जाते थे। इस दरमियान में मेरी युगल है ना, वो ज्ञान में डाइवर्ट हो गई और इस ज्ञान में चलने लगी। वो मुझे रोज़ कहती थी वहाँ ऐसा ज्ञान दिया जाता है, मैंने कहा अपने तक रखो, मेरा ज्ञान मेरे तक है, तुम्हारे चलो, मैं चलता हूँ, मैं मेरे हिसाब से चलूँगा। और उसके बाद में मेरा एक चेंज हुआ, और वो चेंज हुआ उस किस्से में मैं नहीं जाऊँगा, वो भी किस्सा बहुत अच्छा किस्सा है। तो मैं दादी जी को लेकर आया था, दादी जी को, प्रकाशमणि दादी जी को वहाँ पर योनो से पीस मैसेजर अवार्ड मिला था, वो अवार्ड ले कर वो आई थी और दिल्ली गई थी, दिल्ली से जयपुर आई और जयपुर से जोधपुर बुलाया, क्योंकि उस समय राजस्थान में जितने केंद्र थे वो सब किराए के थे और पहला केंद्र जोधपुर में अपना जो हुआ वो जोधपुर में हुआ, इसलिए उसका उद्घाटन करने आए थे। तो जब उसका उद्घाटन करके उनका जो प्रोग्राम उसी दिन जाने का था, उसके एक दिन पहले मेरी युगल ने कहा कि दादी जी आ रहे हैं वापस, माउंट आबू जाएंगे, तुम उनको आबू छोड़ दोगे क्या।
तो मैंने कहा ये उड़ता क्या कहना चाहिए तोहफा मुझे मिल रहा है, ऐसी भी वर्ल्ड पर्सनैलिटी को अगर मुझे आकार में ले जाने का मौका मिल रहा है तो मैं इसको क्यों नहीं यहाँ भरूँ। तो मैंने एक्सेप्ट कर लिया और मैं दादी जी को लेकर चला, जोधपुर से निकला, पाली गया। पाली में उनका अभिनंदन हुआ, उसके बाद हम सिरोही जा रहे थे। सिरोही के रास्ते में उन्होंने मोहनी बहन साथ थी, दादी जी मेरे पीछे बैठी थी, मोहनी बहन उनके साथ बैठी थी और आगे एक भाई बैठा था और मैं ड्राइव कर रहा था। चलते चलते मोहनी बहन ने कहा दादी जी से कि आप इनको वकील, उस समय मैं वकील था, वकील ही मुझे वकील भाई कहते खाना शुरू किया और मेरा पहला मिलन था दादी जी से कि वकील भाई को अपना अनुभव सुनाओ। तो दादी जी ने कुछ अपना अनुभव सुनाते मुझे एक बात कही कि वकील भाई चार बातें याद रखना कि जो बीत गया वो कब्रदाह हो गया, जो होने वाला है वो भविष्य में है, भूगर्भ में, हमें मालूम नहीं क्या होगा। वर्तमान तुम्हारे हाथ में है, अगर तुम वर्तमान को ठीक कर लो तो तुम्हारे भूत और भविष्य दोनों ठीक हो जाएंगे। ये बात मेरे गले में उतर गई, समझो मेरे के इसका एक रियलाइजेशन हुआ कि अगर वाकई मुझे मेरे को चेंज करना है तो मुझे मेरा प्रेजेंट ठीक करना है। अगर मेरा प्रेजेंट ठीक नहीं करूँगा तो न तो मेरा पास्ट ठीक होगा ना मेरा फ्यूचर ठीक होगा। वो बात मेरे को यहाँ डाइवर्ट करके लाई और उसके बाद में मैं इधर इस ज्ञान में डाइवर्ट हुआ। डाइवर्ट होने के बाद में जब चलता रहा तो एक दिन क्या हुआ कि बॉम्बे में एक माता के बिल्डिंग था, उसमें 17-18 कमरे थे और विदेश से जितने भाई लोग आते थे, बीके भाई बहन, वो वहीं ठहरते थे। फिर वहाँ से आबू आते थे, आबू से वापस आते थे, वहाँ ठहरते थे, फिर अपना डेस्टिनेशन चले जाते थे। और माउंट आबू में आपने देखा नहीं होगा पर जहाँ रसोई घर है उसके पीछे एक धर्मशाला है, उस धर्मशाला में एक कुआ है, उस कुएं का पानी का तल और नक्की का तल दोनों सेम है। अगर नक्की झील में पानी होगा तो उसमें भी पानी होगा और वहाँ आबू में पानी की कमी है। तो दादी जी को वो कुआ खरीदना था तो मुझे उन्होंने बुला के कहा कि इसका जो मालिक है वो जोधपुर का है, तुम उससे बात करो, वो पूरी प्रॉपर्टी बेच रहा हूँ तो कुएं सब मैं खरीदने को तैयार हूँ, मैं प्रॉपर्टी खरीद लूँगी। फिर मैंने उसके मालिक से बात की और बात करने के बाद में वो खरीद लिया गया। उसका रजिस्ट्रेशन कराना था, रजिस्ट्रेशन में क्या था, वो प्रॉपर्टी अनसेटल्ड प्रॉपर्टी थी। तो जिस व्यक्ति के वो प्रॉपर्टी थी उसके फर्स्ट वाइफ से 2 बच्चे थे, तीन बच्चे थे, सेकंड वाइफ से 3 बच्चे थे और अच्छे कैडर के थे, कोई इंजीनियर था, कोई डॉक्टर था। तो उन सबको 8 जनों को यहाँ आबू रोड बुलाया गया रजिस्ट्री के लिए और रमेश भाई साहब को वो रजिस्ट्रेशन करवाना था। तो रात को उनको समाचार आया बॉम्बे से कि वो माता जिसका वो बिल्डिंग है सी इज ऑन डेड बेड, तो आप इमीडिएटली वापस बॉम्बे आओ और रातों रात उसकी विल लिखो ताकि ऐसा नहीं है वो विल लिखने के पहले चली जाए तो गड़बड़ हो जाएगी। तो रमेश भाई रात को ही वहाँ से आबू रोड से बॉम्बे के लिए चले गए। तो सवेरे प्रकाशमणि दादी जी ने जोधपुर केंद्र में जो इंचार्ज है फूल बहन उसको फ़ोन किया और फ़ोन करके करीब सवेरे 5:30 बजे आसपास फ़ोन किया होगा और कहा कि मेरा नाम लिखे कहा उनको इमीडिएटली तुम आबू रोड भेजो और उस प्रॉपर्टी का रजिस्ट्रेशन कराना है। तो जो मेरी बहन जी ने मुझे बोला कि आपको अभी इमीडिएट बुलाया है, मैंने कहा हमारे क्या, जैसे अभी इन दिनों में 15 अप्रैल से लेकर 30 जून तक राजस्थान में सारे कोर्स मॉर्निंग आवर्स में होते हैं, आज भी अभी मॉर्निंग आवर्स सब चलती है वहाँ। तो मैंने कहा कल आज मेरे बहुत केस लगे हुए हैं, एडमिशन में भी है, कुछ ऑर्डर्स में भी है, सब छोड़ के मैं नहीं जा सकता क्योंकि क्लाइंट्स को बड़ी दिक्कत हो जाएगी। तो मैंने उनको फ्लैटली मना कर दिया आई कांट गो। तो फिर उन्होंने बहुत मुझे समझाते हुए कहा कि दादी जी ने तुम्हें कहा है, दादी जी ने बुलाया है, आप उनको मना करोगे तो अच्छा नहीं लगेगा, चले जाओ। मैंने कहा नहीं जा सकता, मैंने टेलीफोन रख दिया। जैसे ही मैंने टेलीफोन रखा उसे एक मिनट बाद मुझे ऐसा लगा जैसे 550 वोल्ट का झटका लगा हो मेरे एकदम दिमाग में आया मैंने किसको मना कर दिया, वर्ल्ड मदर को मना कर दिया कि मैं नहीं आऊँगा, आज अगर मैं बीमार हो जाऊँ तो क्या होगा, अगर मेरा कोई रिश्तेदार मर गया तो क्या होगा, अगर जज नहीं आएगा तो क्या होगा, कैसे इसका व्हाट हैव यू डन। और मेरे को जैसा लगा एकदम मैंने वापस टेलीफोन उठाया, बहन जी को फ़ोन किया और फ़ोन करके कहा मैं जा रहा हूँ। सवेरे 7:30 बजे की गाड़ी थी जो ट्रेन आती थी आबू कि आप एकदम डिसाइड कर दिया, मैंने कहा आप कह दो बहन, आप दादी जी को बोल दो, और मैं इमीडिएटली रवाना हुआ। रवाना होकर आबू रोड आया, या सो गाबा जी को उन्होंने इसके लिए इंचार्ज किया था, उसको उनको पाउंड ऑफिस से आबू रोड भेजा कि तुम मेरे साथ में बैठ के और उस पार्टी के साथ जाके भी रजिस्ट्रेशन करा लो। यहाँ आने के बाद देखा तो वो प्रॉपर्टी का जो डॉक्यूमेंट्स थे वो रेवेन्यू एजेंट ने सब तैयार कर लिए थे, स्टाम्प खरीद लिए थे।
अब इसी बीच में उस उनकी प्रॉपर्टी को लेके उनके उस व्यक्ति के पहले वाले वाइफ के बच्चे और सेकंड वाइफ और उसके बच्चे उनमें आपस में कुछ डिस्प्यूट हो गया, और डिस्प्यूट हो गया ऐसा हुआ वो कि मुझे इतना शेयर चाहिए, वो कि मुझे इतना शेयर चाहिए, वो कि मैं इतना दूंगी इतना नहीं दूंगी। और आप जानते हो सेकंड वाइफ का प्रभाव तो बहुत ज़्यादा होता है, और सेकंड वाइफ की जो बच्चा होता है उसके लिए उसकी ज़्यादा उसमें अट्रैक्शन होता है, इंटरेस्ट होता है। तो वो उनका डिस्प्यूट चलते चलते, शॉर्ट में बताता हूँ, शाम के 4 बज गए। हमने कहा ऑफिस बंद हो जाएगा, रजिस्ट्रेशन नहीं होगा, क्या करेंगे? तो फिर भी उनका डिस्प्यूट सेटल नहीं हुआ। जब सेटल नहीं हुआ 5 बज गए, ऑफिस बंद होने लगा, तो मैं मुझे अशोक गाबा जी ने कहा मैं तो वापस लौटता हूँ। उस दिन बाबा का प्रोग्राम था, ऊपर बाबा की प्रोग्राम नहीं थी, क्या मैं तो अब रुक नहीं सकता, जाता हूँ, तुम भी चलो। मैंने कहा मैं नहीं जाऊँगा, मुझे दादी जी ने एक काम के लिए भेजा है, वो काम नहीं होगा तो मैं ऊपर नहीं जाऊँगा। बस 5 बज गए, ऑफिस बंद होने का समय भी आ गया। मैंने कहा एक लास्ट अटैम्प्ट और करो। तो उनको मैंने ये समझाया कि तुम्हारा डिस्प्यूट है, तुम जोधपुर में जाके सेटल कर सकते हो, या तुम ऐसा करो चेक ले लो, चेक लेके चले चलो, रजिस्ट्रेशन करवा लो, और उसके बाद जोधपुर जाके अपना किसको कितना शेयर देता नहीं देता है, वरना तुम आठों को वापस आना पड़ेगा, क्या फ़ायदा होगा। तो जाके उनको उस समय जाके बात दिमाग में आई, तो क्या अब तो 5 बज गए। तो मैंने उस रेवेन्यू एजेंट को दौड़ाया कि तू इमीडिएटली जाके बात कर ऑफिस सुपरिटेंडेंट से कि हमारी ये रजिस्ट्रेशन कराना ज़रूरी है, वो पार्टी आई है अभी चली जाएगी, बहुत ज़रूरी है। अब आप देखिए 5 बजे तो ऑफिस बंद हो जाता है, फिर भी वो रेवेन्यू एजेंट वहाँ गया, वहाँ जाके उसने ऑफिस सुपरिटेंडेंट से बात की, ऑफिस सुपरिटेंडेंट आया, ऑफिस सुपरिटेंडेंट को उसे मनाया, रखा दिया उसको इमीडिएटली बुलाओ। वो भाग के आया कि इमीडिएटली चलो, अब इमीडिएटली गए रजिस्ट्रेशन कराया, और रजिस्ट्रेशन करा के फिर मैं ऊपर आया तो मुझे पूरा थी दादी जी ने पूछा क्या हुआ। मैंने कहा दादी जी हो गया। अच्छा जल्दी तैयार होकर आओ, मैं बाबा से तुम्हें मिलाती हूँ। और मुझे वो बाबा का मिलने का देखो एक बहुत बड़ा, और बाबा के सामने मुझे पेश किया और पेश करके कहा कि देखो इस बच्चे ने अभी इतना बड़ा काम किया है, बाबा ने मुझे बहुत अच्छी दृष्टि दी और एक आशीर्वाद दिया। उस दिन मैंने ये तय किया था कि यज्ञ के काम के लिए कभी भी कॉल आए तो उसको मना नहीं करना, चाहे कैसी स्थिति हो तो मेरे को अटेंड करनी है। और मैं तब से लेके आज तक यज्ञ के काम को बराबर जहाँ तक हो सकता है उसको अटेंड करता हूँ, और उसमें कोई लेतानी नहीं करता हूँ। यहाँ तक कि मुझे इंडिया में भी कहीं से भी कोई भी मेरी उस बात करता है, कंसल्ट करता है, कोई राय पूछता है तो मैं उसको भी दे देता हूँ, कभी कोई बुलाते भी है तो मैं वहाँ चला जाता हूँ। वैसे मैं एक पूछना चाहूँगा कि इसके कारण कहीं आपको कोई नुकसान तो नहीं हुआ, आपने जो डिसीजन लिया कि जी वैसे आई एम जस्ट कमिंग टू जी। तो मैं उस दिन से मैंने ये तय कर लिया मैंने, और आज तक मैं उसको फॉलो कर रहा हूँ। अब 31 में मैं आया, मेरे भगवान की दया से और आप सबकी सुभावनाओं से मेरी प्रैक्टिस बहुत अच्छी थी और मेरी अच्छी कमाई थी। यहाँ आने के बाद में जब मैंने, मेरे को कॉल होती थी, मैं काम छोड़ के चले जाता था, वहाँ क्लाइंट्स आते थे, कहाँ गए काबू चले गए, तो उसमें कुछ डिस्टर्बेंस होता था। पर उसके बाद में क्या हुआ कि हम जो भी क्लाइंट आता था तो हमारी एक आदत हो गई थी उसको सही राय देने की। हाई कोर्ट में रिट फाइल करनी है, क्लाइंट आता था कि रिट फाइल करो, हम उसके कागज़ दे के कहते इसमें अपील होती है, पहले अपील करो जाके, अपील पेश करो, अपील के बाद में अगर तुम्हें आना है तो फिर हाई कोर्ट में आना, ओके मेरे पैसे लगेंगे तुम कर दो, मैंने कहा नहीं नहीं करेंगे। ऐसे हम उसको एडवाइस देते थे तो इससे हमारी एक गुडविल बनी, और गुडविल बनी तो ऐसी बनी कि लोगों में ये बात फैल गई कि इनके पास जाएंगे तो हमको सही सलाह मिलेगी। तो मुझे पैसों का कहीं घाटा नहीं हुआ, मेरी इनकम बढ़ती की, मैं ये कहूँ बहुत ऑनेस्टली कहता हूँ, मेरी इनकम बढ़ी ज्ञान में आने के बाद, मेरी इनकम बढ़ी है, घटी नहीं है। और एक बड़ा फ़ायदा ये हुआ कि जैसे आपने सवेरे की क्लास में सुना होगा कि आत्मा पर क्या क्या गुण होते हैं, कि आपको परख शक्ति आपकी बढ़ जाती है, निर्णय शक्ति आपकी बढ़ जाती है, जो काम 2 घंटे में होता है आप 1 घंटे के अंदर भी आपके सामने समस्या क्या समाधान आपके सामने बहुत ही कम समय में आ जाता है। और वो परख शक्ति के कारण हम बहुत अच्छे अपना प्रेजेंटेशन कर सकते हैं। मैंने यहाँ यज्ञ के अंदर आने के बाद में अपनी पहले की प्रैक्टिस में कभी भी बहुत मेरे प्रैक्टिस बहुत कन्फाइंड थी, कुछ पर्टिकुलर एक्ट के नीचे ही मेरी प्रैक्टिस थी। पर यहाँ यज्ञ में मैं आया, उसके बाद एडवोकेट होने के कारण मेरे सामने यज्ञ की कई समस्या रखी गई जो दूसरे एक्ट के नीचे थी, जैसे पॉल्यूशन एक्ट है, जैसे फॉरेस्ट एक्ट है, और कोई एक्ट है, इनके नीचे नीचे कैसे जाने लगे। और वो मुझे रेफर करते थे, रात को फ़ोन कर रहे हैं कि वो कमेटी आ रही है दिल्ली से, तुम्हें उसके सामने अपेयर होना। मुझे मालूम नहीं कमेटी आ रही है, तुमने क्या किया, तो बैकग्राउंड में ऑब्जेक्शन फाइल किए नहीं किए, वो नहीं किए। अब मैं रात को गाड़ी में बैठ के सुबह आ गया हूँ, आ गया यहाँ से बैठ के इनके जो भाई होता है उससे पूछता हूँ ये क्या हुआ, ऐसा है क्या है, और पूछ के अपेयर होता हूँ,
और बाबा का ऐसा विश्वास, ऐसा ब्लेसिंग है कि मुझे इमीडिएटली उसमें मेरे को सक्सेस नहीं मिलती है, बाबा के कारण मेरे को मेरा नाम होता है सक्सेसफुल होने का। मैं जो आपको एक लास्ट में बात करना चाह रहा हूँ, आप भी यहाँ तीन दिन से यहीं हैं, तीन दिन से बहुत बातें सुन रहे हैं, हमने यहाँ कोशिश करके ऐसे ऐसे स्पीकर्स को बुलाया जो हमारे ध्यान में बहुत अच्छे स्पीकर थे और हमको अवेलेबल हो गए, वो यहाँ आए और उन्होंने आपके यहाँ आके अपने नॉलेज के आधार पर आपको बहुत सी बातें बताई। हमारे यहाँ आपको पता है जो फर्स्ट चेयरमैन ऑफ नहीं सॉरी मैं देखना ना लोकपाल, फर्स्ट चेयरमैन ऑफ लोकपाल यहाँ आए, मेरे को भी उनसे पहले बार मिलने का मौका मिला और मैं समझता हूँ आप सबको भी पहली बार मिलने का मौका मिला होगा। ऐसा मौका अगर आपको मिला है लाइफ में तो ये बहुत बड़ा अचीवमेंट है, क्यों हम जुडिशरी में हैं, जूरिस्ट हैं और हमको एक ऐसे व्यक्ति से मिलना का मौका मिला, और मौका मिला ही नहीं है, हमने उनको सुना है, उन्होंने अपनी विजडम से हमको बहुत नॉलेजेबल बनाया है, बहुत बड़ी बात है। ये हमने सब इंजाम जो किया, अरेंजमेंट किया, वो इसलिए किया कि आप यहाँ तीन दिन आके अपने को भरपूर करके जावे, मगर ये तभी होगा जब आपको रियलाइजेशन होगा। जैसे मुझे पहले रियलाइजेशन हुआ कि मैं अगर फेल हो गया तो मेरे को उन बच्चों के नीचे बैठना पड़ेगा जो मेरे साथ में थे, जिनके सामने मैं सीना चौड़ा करके जाता था, वो LLB सेकंड में बैठेंगे, मैं LLB फर्स्ट में बैठूंगा। ये मुझे रियलाइजेशन हुआ, और जब तक रियलाइजेशन नहीं होता ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होता, परिवर्तन नहीं होता है। परिवर्तन तभी होगा जब आप महसूस करोगे, और ये मैं आपको चार शब्द सुनाता हूँ, अगर इन चार शब्द को आप फॉलो कर लो आप भगवान को पा सकते हो, आई कैन गारंटी। पहला है रियलाइजेशन, रियलाइजेशन होगा तो ट्रांसफॉर्मेशन होगा, परिवर्तन होगा, और ट्रांसफॉर्मेशन होगा तो आपका विजुअलाइजेशन होगा, विजन आएगा आपको भगवान का, और जब विजन आएगा विजुअलाइजेशन होगा तो आपके सामने भगवान का रिविलेशन होगा। ये चार स्टेजेज है, चार स्टेजेज को आप फॉलो करो आपको भगवान मिल जाएगा, और मेरी लाइफ में मुझे ये मिला रियलाइजेशन, मेरी लाइफ में रियलाइजेशन मिला तो मैं एक अच्छा वकील बन गया, अच्छा वकील हो गया, उसके बाद में इधर आया हूँ, इधर मुझे रियलाइजेशन हुआ कि यहाँ का ज्ञान बहुत अच्छा है, मैंने इसको फॉलो करना शुरू किया, या मेरी विजन बड़ी है भगवान के प्रति, विजन बड़ी है भगवान के ज्ञान के प्रति, विजन बड़ी है, और उसके बाद में रिविलेशन, भगवान को आप देख सकते हो, मिल सकते हो, उससे बात कर सकते हो, अनुभव कर सकते हो। तो काइंडली कीप दिस फोर वर्ड्स इन योर माइंड, नो ट्रांसफॉर्मेशन विदाउट रियलाइजेशन, नो विजुअलाइजेशन विदाउट ट्रांसफॉर्मेशन, एंड नो रिविलेशन विदाउट विजुअलाइजेशन। अगर ये आप चार सब्जेक्ट के पास ही कर लो तो आपको भगवान मिल सकता है। ओम शांति। धन्यवाद भाई साहब, बहुत बढ़िया। एक बात, मैं भी 22 साल से इस ज्ञान को फॉलो कर रहा हूँ, एक बात भाई साहब से, मेरा इतना करियर नहीं जितना भाई साहब का, लेकिन इतनी गुडविल ज़रूर बढ़ती है कि जो लोगों का विश्वास है वो आप ही बैठते जाता है, ये तो बहुत अच्छी बात है। दूसरी बात भाई साहब ने बताया कि अपना एक्सपोजर बहुत बढ़ता है इससे, इना थैंक यू वेरी मच, बहुत मुश्किल काम था इतना अनुभव इतने कम शब्दों में समेटना, बट धन्यवाद भाई साहब। अभी मैं क्विकली इन अ गिवन 10 मिनट्स टाइम दो तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछूंगा ऑनरेबल जजेस से और चेयरमैन सर से, अफकोर्स दे कैन से पास इफ दैट क्वेश्चन इज नॉट लाइक आंसरिंग, एंड ऑल्सो एक्सक्यूज इफ दैट इज नॉट करेक्ट क्वेश्चन टू आस्क ऑन दिस प्लेटफॉर्म, बट दिस आर द क्वेश्चन ऑफ एवरी प्रैक्टिशनर सर, वी ऑल आर हियर टू नो यूर एक्सपीरियंस ऑन दिस, एंड इफ वी कैन टेक सम टेक अवेज फ्रॉम दैट इट विल बी गुड फॉर एवरीबडी। पाशेपुरी सर, सबसे पहले आपसे पूछूंगा, ऑन रीचिंग ऑफ टॉप यू स्टार्टेड एज यू सेड फ्रॉम स्मॉल विलेज एंड देन एज अ स्मॉल टाइम लॉयर एडवोकेट एंड देन यू रीच टू द टॉप पोस्ट, सो ऑन रीचिंग टॉप वट वॉज मोर ऑन यूर माइंड, इट वॉज अचीवमेंट और रिस्पॉन्सिबिलिटी, बिकॉज being a high court judge is a very big responsibility, many time I have seen your words become or changes the law, so what was more on high, whether it was achievement or it was responsibility to do that? See, 22 years see I worked as a judge, see as a district judge for 14 years, 8 years as a judge of the high court, and I never thought that see it would be a responsibility. And I never also thought that it is an achievement also. See, as my brother told, be in present for all the times. Let us not think of what is going to happen. And I never worried about what happened in the past also. Go on working. Apply your mind, go on working.
So if you are go on doing the things, the destinations will automatically on their own, they will go there. In fact, I had never had a desire to become a judge at all. When I was a student, I was thinking that I could become a clerk or something like that. You see, I will be sitting in a chair with a table in front of me. I never dreamt that I could be a judge also. And I had no idea to go to law college. I was hating the lawyers. I was hating the judges also. I used to think that, you see, all false things go on in the courts. But later, you see, I was compelled. My father told me, he told me that, you see, you go for a study of law. I did not get admission for MSc and also MBBS because of less marks in the examination. I was compelled to go for law. And when I thought that I should become a professor in a law college, I did not get admission for LLM. So having no other way, I started the practice as an advocate. I never even thought that I could be a practitioner. And when you see, I started my practice, then I realized that, you see, there is something in this profession. And thereby, see, my practice increased and went on increasing. And as I told you, see, I never used to charge much fees. I never used to demand for the fees. And you see, my expenses were, I was used to able to meet my expenses. Therefore, see, fixing a destiny and reaching it is different. But going on with your work every day, the goal will automatically will go to that. And I had never thought of becoming a judge, I became a high court judge. It is really surprising. But I never feel that it is surprising also because I never think in that way. Even so far as spirituality is concerned, I was the first person to introduce the spirituality and law as a subject in Judicial Academy in the High Court of Karnataka. And I was the person who was giving the lectures as a trainer for the judicial officers, you see, who used to come for training. And that subject, you see, it continued as a subject so long I was there as the judge of the High Court. And you see, subsequently it has been dropped. No other judge, you see, is taken. So, achievement in all these things, you see, if you feel, if you have a goal in the future, there is a question of achievement. See, go on doing the work, see, go on doing hard work as a judge. Your disposal rate will be more. The people will automatically feel happy. There is no question of making them happy. If you go on discharging your duty properly, there ends the problem. And you see, as my brother Rati told, you see, he used to do this meditation every day. My practice since 1993, I was doing the practice of yoga, means asanas and also pranayama, but meditation only after I joining this institution. 2.5 years every day up till today without a single day's absence. I have been continuously doing it. And therefore, you see, a slimness, you see, I have maintained it, you see, because asanas are also equally important. So long the body is there with us, we must maintain it in a very decent way. So long the mind is with us, we must maintain it in a pure way. And automatically, the Atman, you see, the way will be. And you will go automatically. There is no question of compelling you, insisting you, or doing something like achieving or something like that. So I never thought of, and I never feel that I have achieved anything in the life. Whatever I have done, I have the satisfaction, I have the contentment, I have the happiness. So this is what may be the achievement, you see. Yes. In fact, not the post or anything of that sort. Wonderful, sir. Very good. I think whatever coming to your way, doing that sincerely is the destiny, as you said. Wonderful, sir. I will come Rati sir to you. Your mood towards, yes sir, your mood, we shall complete in 5 minutes, but 2-3 questions because we are all waiting to answer for those questions. Your mood towards spirituality and started understanding, following and implementing in daily life. Core values of Brahma Kumaris, whatever you have learned and understand, from the time you are not even civil judge or from the time you are civil judge. Sir, we would like to know how your experience on how this path changing help you to maintain the balance of love and law. Basically, giving justice many times involves strictness of law. At the same time, you have to be loveful as a spiritual person. So, how you maintain this balance and how this knowledge help you? Meditation se ek maine jeevan mein anubhav kara ki kabhi krodh nahi aata tha. Kabhi bhi argument sunta civil judge se leke high court tak bhi.
कभी एडवोकेट्स को फील नहीं होता कि वो हमको सुना नहीं या सर गुस्सा बहुत करते हैं, कभी नहीं। कभी ऐसा अंदर में आता भी तो कभी एक्सप्रेस होता भी नहीं था मेरे से, और सबको सुनता था मैं। तो एक ऑटोमेटिकली माइंडसेट ऐसा हो गया था कि डिसिप्लिन भी रखना पर लव एंड अफेक्शन के साथ। जैसे मैंने अभी सुबह अभी थोड़ी देर पहले बताया कि जब मेरे को बाहर से कंप्लेंट आई कि आपके क्लर्क्स ऐसे हैं, आपका स्टाफ ऐसा है जो अभी तक नहीं सुधरा, आप आए हो तो कुछ करो, मैंने कभी डीओ लेटर नहीं लिखा, कभी उनको बुला के डांटा नहीं, कभी उनको वार्निंग नहीं दी। ये एक मेडिटेशन शुरू करा प्यार से, स्नेह से, परमात्मा का नॉलेज दिया, वो ऑटोमेटिकली उनका माइंडसेट चेंज हुआ, वो सब सुधर गया। तो ऐसे हमेशा लव एंड लॉ में बैलेंस रखा, परंतु लव इतना भी नहीं हुआ कि लॉ अपना डिसिप्लिन बिगड़े, और इतना अधिक कड़क डिसिप्लिन भी नहीं किया कि उनको लगे कि ये तो इनका बिहेवियर ठीक नहीं है। तो ये केवल ड्यू टू ओनली मेडिटेशन। वंडरफुल सर, ट्रू बेनिफिट ऑफ मेडिटेशन। वंस अगेन महेश्वरी भाई साहब, मैं आपके पास आना चाहूँगा एज अ प्रोफेशनल। मेनी टाइम मैंने देखा है कि जब आप स्पिरिचुअल पर्सन हो तो लोग आपसे एक्सपेक्ट करते हो कि आप बिना पैसे के फीस करो दूसरे को, भले ही वो बहुत फीस देने को रेडी रहेंगे, उनको लगता है दे टेक यू फॉर ग्रांटेड कि ये आध्यात्मिक आदमी है, शायद इसको पैसे की ज़रूरत नहीं है। तो कभी ऐसा हुआ है कि कोई काम लोगों ने आपसे आपको टेकन फॉर ग्रांटेड लिया बिकॉज यू आर इन स्पिरिचुअलिटी, या कभी आपसे वैसे उम्मीद की है? उम्मीद तो क्या कहो आप, कई दफ़े ये तो घटना मेरे साथ घटती है कि मेरी जितनी प्रैक्टिस है, जितनी इनकम होनी चाहिए, हमेशा 30% तो उसमें ख़त्म हो जाती है, आती नहीं है, रिकवरी नहीं होती है, लोग पेमेंट ही नहीं करते हैं। आध्यात्मिकता के कारण उसमें कुछ फर्क पड़ा? लोग पेमेंट ही नहीं करते हैं। क्लाइंट इतने होशियार होते हैं, वो आपके पास आते हैं कि मेरी रिट पिटीशन तैयार कर दो, कितने पैसे लोगे? आपने कहा इतने लो, आधे पैसे दे दिए आपको, आधे पैसे मैं जाके भेजता हूँ। फिर वो इंतजार करता है, इस्टे हुआ कि नहीं हुआ, कहता है इस्टे का तो इस्टे तो नहीं हुआ, नोटिस गया, फिर पेमेंट भेजो कि भेज देंगे साहब जल्दी, कि अभी तो इसमें इस्टे होना बाकी है। तो लोग ऐसा करते हैं, और ऐसा मैंने कई दफ़े। बट आप कैसे डील करते हो उससे? नहीं, मैं कुछ नहीं कहता उनको, मैं कुछ नहीं कहता। मेरी तो ये आपको ऑनेस्टली अगर पूछो तो मेरी आदत है, मेरे पास क्लाइंट आते हैं, मैं उनका केस फाइल लेता हूँ, पढ़ता हूँ, समझता हूँ, और मेरी जैसे समझ में आती है उसको मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ कि इसमें ऐसे ऐसे किया जा सकता, ऐसे हो सकता है। अभी थोड़े दिन पहले की बात है, एक व्यक्ति आया मेरे पास, फाइल दिखाई, 1.5 घंटा पूरा किया उसने मेरा, और जब 1.5 घंटे में मैंने उसको एक्सप्लेन किया इसमें ऐसा करने से ऐसा मिलेगा, ऐसा हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा, तो तेरा केस ठीक हो जाएगा, तो क्या करें? तो उसने कहा साहब ऐसा है, मेरा वो एक साथी है, वो आया हुआ है, वो होटल में ठहरा है, मैं उसके पास जाता हूँ, आप फाइल मुझे दे दो, उसके पास जाता हूँ और मैं वापस उसको लेकर आता हूँ और आपका पेमेंट करके चला जाता हूँ। वो वापस आए नहीं। फिर मुझे पता लगा उसने किसी दूसरे वकील को वो मेरी सारी बातें बता दी, इस केस में ये डिफेंस हो सकती है, उसके थ्रू उसने वो काम करवा दिया। मैंने कभी मेरे क्लाइंट से पैसे की डिमांड नहीं की, पैसे की डिमांड नहीं की। वो ये ज़रूर बताया कि भाई इतना मेहनत ना होगा, वो कहा इतना दूंगा, इतना दूंगा, सेटल हो गया। उसके बाद उसने दिया नहीं दिया मैंने कभी नहीं कहा। आज भी मेरे पास 20 साल 15 साल पहले के केसेस मेरे पास पड़े हैं, क्लाइंट का पता नहीं है, पर उनके लिए आज भी जो खर्चा होता है वो मेरा ऑफिस से मैं करता हूँ। उनसे फ़ोन करता हूँ, वो जवाब नहीं देते। एक दफ़े गलती से डिसमिस इन डिफ़ॉल्ट हो गया, तो उसको फ़ोन किया मैंने, कहा ये गलती से, क्योंकि कॉल इस इधर उधर हो गई थी तो मेरा जूनियर पहुँच नहीं पाया, डिसमिस इन डिफ़ॉल्ट हो गया। उसकी रेस्टोरेशन की दरख्वास्त लगानी थी, उसे मैंने कहा आके खाली लखनऊ में दस्तखत कर दे, बाकी मैं सब कुछ कर दूँगा, वो नहीं आया। तो मेरे मैंने जूनियर का मेरा एफिडेविट लगवाया उसमें, और एफिडेविट जूनियर से ये कहा कि उस दिन कॉल लिस्ट बनी नहीं थी, अचानक ये कॉल लिस्ट बनी, ये नई डीवी बन गई केस, उसमें लग गया, इसे पता नहीं लगा, इसलिए खारिज हो गया, रेस्टोर करो। इस कारण से वो रेस्टोर हुई, उसका जो खर्चा लगा मैंने दिया, उसने कभी आके नहीं कहा। और आज भी हमारे पास पुराने केस पड़ा है, क्लाइंट का पता नहीं है, मगर हम उसको अभी तक लिया चल रहे हैं। अब वो क्लाइंट उसमें इंटरेस्टेड है कि नहीं है, या उसका कोई दूसरा ही मामला हो गया, कुछ हो गया, मगर कोई पता नहीं है उसका, फिर भी वो नहीं आते तो नहीं आते हैं। पर हमने तो एक बात सीखी है कि क्लाइंट आए या ना आए, हमारी वजह से उसका केस ख़राब नहीं होना चाहिए। उसने पैसे नहीं दिए तो उसका केस ख़राब नहीं होना चाहिए, पैसे बाद में भी आ जाएंगे, पर वो सिचुएशन रेस्टोर नहीं होगी जो सिचुएशन उसके खिलाफ हो जाएगी। इसलिए मैंने कभी भी पैसे का केयर नहीं किया, मगर भगवान की कृपा से कभी ऐसा नहीं हुआ कि मेरे को पैसे की फिर इनकम में कमी आई हो, एक सोर्स से नहीं तो दूसरे सोर्स से, दूसरे सोर्स से, तीसरे सोर्स से, भगवान देता है।
बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया, अच्छा राजीव जी जाने की बात पे से एक जोक, जोक तो क्या एक्चुअल घटना याद आ गई। मैं बिलासपुर में था, एक बालाघाट में एमपी में है, तो एक मिस्टर मार्डीकर एडवोकेट थे। एक दिन वो आए कि एक केस में एडजमेंट मांगा कि सर इसमें आज तैयारी नहीं हुई है तारीख। तो मैंने कहा क्यों तैयारी नहीं हुई, वकील साहब आपको पता है मैं तारीख बढ़ाता नहीं हूँ। बोले सर आप बिलीव नहीं करोगे, मेरी आंखों में पता नहीं है, नाम बताया था याद नहीं आ रहा मेरे को, कोई बीमारी जिसमें एक की दो दिखता, आप एक उंगली तो उसको दो दिखता। तो मेरे को बड़ी बड़ी हंसी आई पैसे की बात पे से। मैंने कहा ये तो बहुत अच्छा फायदे की बात है, अब तो आपको एडजमेंट कर देंगे हम, क्लाइंट 500 देगा आपको 1000 दिखेंगे, तो हमारे क्लाइंट का फायदा होगा। चलो बढ़िया बढ़िया, माहौल को हल्का बना दिया। जस्ट 5 मोर मिनट्स, एक प्रैक्टिकल टिप ऐसे बताया गया है हमको या हम फॉलो करते हैं कि अगर कोई आपका पैसा दिया हुआ या फी नहीं देता है तो ऐसा समझ लो कि आपने उसको लोन दिया है, अगले जन्मों में कहीं ना कहीं आपको इंटरेस्ट के साथ चुकाने वाला है, जैसे बैंक में आपने पैसे रख दिया हो। तो ये क्या है, ये भी एक प्रैक्टिकल नुस्खा हो सकता है, क्योंकि इससे इरिटेशन होता है और काम पे असर होता है, तो वैसा अवॉइड हम कर सकते हैं। अभी जस्ट बिफोर वी कंक्लूड, जस्ट 2 मोर क्वेश्चन सर। सर मैं आपके पास आऊँगा वर्षपुरी सर। सर ने तो कह दिया कि कोई नाराज नहीं हुआ, बट आई थिंक इट्स डिफिकल्ट टू बिलीव दैट डिसीजन से कोई नाराज नहीं हुआ। सो एटलीस्ट इन व्हेन यू आर अ जज देर आर 2 पर्सन, वन इज अगेंस्ट वन इज ऑड। सो बिकॉज ऑफ योर डिसीजन वन पार्टी इज डेफिनेटली गोइंग टू लूज और गेट अफेक्टेड। सो समटाइम डू इट हैपन दैट दैट पर्सन सेज रॉन्ग वर्ड अबाउट ज्यूडिशरी। इनफैक्ट मेनी टाइम आई हैव सीन दोज लॉस लूज, और इवन दे डोंट लूज दे यूज लूज वर्ड। हमको मालूम है कैसे जजमेंट पास होता है, सब ऐसे ही होता रहता है। सो हैव यू समटाइम हर्ड्स मस्ट हैव हर्ड सच रॉन्ग वर्ड्स, हाउ इज योर रिएक्शन इन दैट इन दिस सिचुएशन? सी नो एडवोकेट अप टिल टुडे टोल्ड मी दैट सी आई वाज रॉन्ग एट एनी टाइम एंड नो ग्रीवेंसेस वर मेड एट एनी टाइम। एंड वन थिंग इज इन क्रिमिनल केसेस एंड 376 and 302 is very, very, very conviction minded. Very conviction minded. I was a person to protect the interest of the victim. Victim oriented administration, justice. Mera thinking was only like that. And you see, when I used to award conviction, I used to have a smile on my lips. Conviction rahe, to smile, because you see, I have done justice to the victim. If it is a case of acquittal, I used to feel upset. Because you see, I used to feel that you say the victim did not get any justice in my hands. And therefore the advocates in Vijayapur, see, where I worked for 4.5 years as a district judge and disposed of many sessions cases, they used to make out if I was smiling, they used to feel that dal diya hai andar. And if I was upset, they used to feel happy because wonderful. So that's how you see. And then I never used to feel, except you see, if a case of acquittal and the victim has not obtained justice. Correct. But conviction, I used to enjoy the conviction like anything, you see. That was the way, you see. Correct. Which criminal matters. Correct. And generally advocates never used to come to me for conducting the trial in sessions cases. That's a wonderful experience, sir. Radhiji, aapke liye aakhri question. आपने कहा था, हाँ जी लास्ट क्वेश्चन भाई साहब, लास्ट क्वेश्चन है, नो प्रॉब्लम, सब चले गए भाई साहब, आपने काफ़ी अच्छा अनुभव सुनाया तो सब इंस्पायर्ड है। लास्ट क्वेश्चन है मेरा, आपने कहा था कि आपने काफ़ी सारे केसेस डिस्पोज किए या आप कभी मना नहीं करते थे, कॉज लिस्ट पे है। फास्टैग मैं उसको बताता हूँ आप टाइम, एक बार हमारे यहाँ फास्ट MP में फास्टैग सिस्टम शुरू हुआ और दूसरी जगह भी हुआ देश में, तो एट दैट टाइम आई वाज पोस्टेड एज एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज इन धार डिस्ट्रिक्ट। तो हमारे DJ साहब ने कहा ये नया हाईकोर्ट से आया है फास्टैग सिस्टम, विद इन 2 साल में आप अपने हेडक्वार्टर का और आप जहाँ पोस्टेड हैं आउटलाइन के सारे केसेस अपन लोगों को ख़त्म करना है। हमने दिन और रात, हम 11 से 5 तक कंटिन्यूस सुनवाई करते थे, 3-4 स्टेनो रखते थे और रात को 11 बजे तक, 12 बजे तक, 1 बजे तक जजमेंट लिखाते, दूसरे दिन प्रोनाउंस कर देते मेडिटेशन के साथ, और फिर अपना दिन भर वो आर्ग्यूमेंट सुनना, रात को 10, 12, 11, 1 जितना वर्क इकट्ठा होता। और 2 साल में हमने पूरी पेंडेंसी ख़त्म कर दी और ये स्थिति ला दी थी, आज फाइल करो रिटर्न स्टेटमेंट, 4 दिन, 8 दिन, 15 दिन के अंदर वो भी डिस्पोजल, न्यू केस। और यही फास्टैग सिस्टम हाईकोर्ट में भी लागू हुआ, तो उस समय 200-250 काज लिस्ट बनती थी, तो बहुत ही उस समय तो ऐसा लगता था कितना हार्ड वर्क है, पर
मेडिटेशन से जो ताकत मिलती थी, हमने बेल पिटिशंस 150, 200, 250, 250 सुनते और उसको बैठ के, हालांकि रिटर्न ऑर्डर हम देर से पास करते आफ्टर कोर्ट आवर्स, पर बता देते थे कि अलाउ और इतना आप बेल बॉन्ड भरो, फिर रात को उसको एक एक बजे तक सारे ऑर्डर करा के और सुबह सारे भेज देते आपका थे। कहना कि आपका मेडिटेशन का पावर नहीं होता बिल्कुल, ओनली ड्यू टू दिस मेडिटेशन पावर। वंडरफुल, बहुत बढ़िया। माय लास्ट एंड क्विक क्वेश्चन, वन यस और नो सर, वेदर स्पिरिचुअलिटी एंड प्रोफेशन कैन गो हैंड इन हैंड, प्लस स्पिरिचुअलिटी एंड प्रोफेशन एडवोकेसी लॉ प्रोफेशन कैन गो हैंड इन हैंड, यस और नो? सी, विद स्पिरिचुअलिटी योर प्रोफेशन विल बी स्ट्रांग, यू विल बी अ स्ट्रांग मैन, यू विल बी अ स्ट्रांग जज, यू विल बी अ स्ट्रांग एडवोकेट, बिकॉज स्पिरिचुअलिटी इज अ स्ट्रेंथ टू द प्रोफेशनल पर्सनैलिटी। स्पिरिचुअली इफ इट इज देयर, इफ यू आर अ स्ट्रांग, you will never have any feeling of that you see convicted or acquitted, you don't have any feelings, sthita prajnata bolte hai na, sthita prajnata, so you will attain that ability, and once you attain that ability there is no question of becoming upset or anything of that sort, you will be always happy, whether it can go hand in hand। abhi aapko jo mere brother honorable justice bataya, bilkul same thing, I agree with his view। So friend, verdict is out, spirituality and profession can very well go in hand in hand, I am sure with this experience you will definitely get enlightened। Friends, when you go there, please do this 7-day course, don't just say that was very clean, bahut bada hai, bahut sevadhari hai, don't limit to this, please practice this, it is for the good, as we have listened experience, thank you so much। Aur main ek aur request karunga aapko, jo hamare anubhav hai, आप ऐसा भी कभी, मैं अब तो खैर चेंज हो गया सब, आपने शिवानी बहन को टीवी पे सुना होगा, दूसरी बहनों को, ऐसा कुछ नहीं है कि मेडिटेशन ब्रह्मा कुमारी इसका सीखने से आपका फैमिली लाइफ डिस्टर्ब हो जाएगा, या आपको कुछ अपने फील्ड को छोड़ना पड़ेगा, या हमारे प्रोफेशन में कोई अंतर रह जाएगा, नहीं, दिन पे दिन बढ़ेगा और आपकी फैमिली लाइफ बहुत अच्छी, बहुत हैप्पी रहोगे आप लोग, इसलिए एक बार जरूर करिए आप। मैं अपने तीनों का थैंक्स करता हूँ और आप सभी का भी बहुत बहुत थैंक्स, प्लीज गिव देम हैंड, थैंक यू। ऑनरेबल मंच, तीन दिन यहाँ पे आध्यात्मिक द्वारा राष्ट्र की गरिमा एकता का अखंडता सुनिश्चित करने के लिए न्यायविदों की भूमिका पर बहुत सारे लेक्चर सुने। सबसे पहले जो सीखा यहाँ से वो यही कहना चाहूँगा कि आध्यात्मिकता की शुरुआत गरिमा एकता और अखंडता के लिए हमें स्वयं से शुरू करनी होगी, तभी हम आगे इसको अप्लाई कर पाएंगे। तो पहला सुनिश्चित ये करना है कि मुझे अपने आप को परिवर्तित करना है, क्योंकि यहाँ से जो सीखा कि आत्म परिवर्तन ही विश्व परिवर्तन है, तो अपने आप को जब तक नहीं बदलेंगे, तो यहाँ जितने भी पार्टिसिपेंट आए हैं, हम ये दृढ़ निश्चय करके जाएं, ये सुनिश्चित करके जाएं कि हमें परिवर्तन अपने आप से शुरू करना है, क्योंकि सबसे कठिन और सबसे सरल काम यही है। जंगल जंगल भटक रहा है मृग अपनी कस्तूरी को, जंगल जंगल भटक रहा है मृग अपनी कस्तूरी को, कितना मुश्किल है तय करना खुद से खुद की दूरी को। थैंक यू, ये बहुत जरूरी है, पहले हमें यहाँ से शुरुआत करनी है, आगे अपने आप इजी हो जाएगा। इट इज द डिग्निटी ऑफ द इंडिविजुअल विच कैन यूनाइट एंड इंटीग्रेट द नेशन, ओनली व्हेन इंडिविजुअल चेंजेस नेशन कांट चेंज, सो चेंज थ्रू द चेंज ऑफ द इंडिविजुअल इज वेरी नेसेसरी। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू ऑल ऑफ। जयानंदय्य, हाईकोर्ट एडवोकेट, कलबुर्गी, कर्नाटक। मैं पहले बहुत संगठन में संस्था में गए, मेरा एक प्रश्न का उत्तर नहीं मिला, इधर आने के बाद प्रश्न का उत्तर मिला, मैं किधर हूँ, कहाँ हूँ, मैं होने के बाद किधर जाता हूँ, सबको मालूम, मेरे को मालूम नहीं होता था। अब मरने के बाद किधर जाता हूँ, स्टन होता था, रात में 12 बजे को क्वेश्चन लगाए तो मेरे को नींद नहीं आता था। इधर आने के बाद आंसर मिला, सब अच्छे मिला, स्पिरिचुअली मिला, अभी किधर हूँ, आगे किधर जाता हूँ, किधर हूँ, सभी को मालूम हुआ आप सबसे, धन्यवाद, धन्यवाद। आप नींद से अच्छा आता है, अच्छा मालूम है, सभी मालूम हुआ, थैंक यू। 2 मिनट मेडिटेशन करेंगे, थैंक यू।